हेलो दोस्तों, प्राइमेक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज जो हम बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं वाटर का जो प्रेशर स्विच होता है ये किस तरीके से काम करता है। और अगर ये ख़राब होता है तो क्या प्रॉब्लम आती है, और अगर ये सही भी होता है, अगर हमारी पीसीबी में से प्रॉब्लम होती है तो क्या प्रॉब्लम आती है, वो सारे इस बारे में मैं टोटल आपको जानकारी देने वाला हूँ। और ये तो एक छोटी सी वीडियो होगी, साथ में जो नेक्स्ट वीडियो मेरी होगी तो वो इसको किस तरीके से वर्किंग होती है, इसकी जो अंदर से इसके अंदर किस तरीके से इसके अंदर पार्ट्स होते हैं, क्या क्या इसके अंदर जो सिस्टम होता है वो मैं दिखाऊंगा। लेकिन वो मैं आपको एक अगली वीडियो बनाऊंगा। ये छोटी सी वीडियो होगी लेकिन वो थोड़ी सी अलग वीडियो होगी, वो इसके बारे में ही होगी। वाटर जो प्रेशर स्विच होता है वो वीडियो तो इसी बारे में होगी, लेकिन वो इसके अंदर क्या क्या पार्ट्स होता है, कैसे इसकी वर्किंग होती है वो बताऊंगा। लेकिन आज मैं इसको खोल के नहीं बताऊंगा, आज मैं सिर्फ आपको इसकी वर्किंग सिर्फ वॉशिंग मशीन के अंदर ही बताऊंगा कि इसको वर्किंग कैसे होती है, कैसे हम पहचाने ये ख़राब है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं शुरू। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं कहना चाहूँगा, अगर आपने मेरे चैनल अभी न्यू विजिट किया है तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और दोस्तों, वीडियो देखने के बाद अगर वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों एक लाइक तो जरूर ही कर दीजिएगा, जिससे कि मैं आगे मोटिवेट होता रहूँ और साथ में मैं अच्छी अच्छी वीडियो आपको देता रहूँ। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये एक प्रेशर स्विच होता है। जब इसमें मशीन में जब पानी अंदर जाता है तो ये यहाँ से प्रेशर आता है और इस पाइप के द्वारा, ये जो आप पाइप देख रहे हैं, इसके अंदर हवा भरती है और हवा भरने के बाद इसके अंदर कुछ सिस्टम होता है जो इसके अंदर हम सेंसर इसको हम सेंसर भी बोल सकते हैं। जैसे ये पानी का जो हवा है इसके अंदर बढ़ती है, इसके अंदर जो प्रेशर आता है तो वो हवा के दबाव से ये इसके अंदर ये सेंस कर लेता है इसको, और पीसीबी को बता देता है कि पानी हमारा फुल हो गया है, जो कस्टमर ने हमारे सेट किया है। तो उसके हिसाब से ये काम करता है। अब ये काम कैसे करता है दोस्तों, जो आप यहाँ पे टब देख रहे हैं, मैं आपको थोड़ा डिटेल में बताता हूँ। ये यहाँ जो आप टब देख रहे हैं, तो इसके अंदर जब पानी भरता है, तो जब इसके अंदर पानी भरता है तो यहाँ पे आप देखेंगे पीछे की साइड में, जहाँ पे ये इसका पाइप लगा हुआ रहता है, यहाँ पे जो इसका पाइप ये वाला लगा रहता है, यहाँ से मैं इसको खोलता हूँ तो ये जो है ये खाली है। ये एक पाइप टाइप का है। जैसे ही यहाँ से इसके अंदर जैसे ही पानी भरता है तो पानी यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा। उसके बाद यहाँ पे जैसे टब में यहाँ पे पानी भरता रहेगा तो उसी के हिसाब से पानी यहाँ पे आता रहेगा। और जैसे जैसे पानी हमारा ऊपर जाता रहेगा तो ये क्या करेगा, यहाँ पे जो इसके अंदर पाइप के अंदर हवा होती है तो वो हवा का प्रेशर जो है ना बढ़ने लगता है। अगर पानी सपोज करिए यहाँ पे है तो हवा का प्रेशर थोड़ा सा कम रहेगा। जैसे कि हमारा वाटर जो पीसीबी में से हम उसको सेलेक्ट करते हैं 1 पे, 2 पे, 3 पे, 4 पे, तो वो क्या काम करता है, प्रेशर के हिसाब से ही हमारा 1 2 3 4 करके वो सेट होता है। तो जैसे ही हमारा पानी यहाँ पे रहेगा तो इसके अंदर जो पाइप का हवा का प्रेशर रहेगा वो कम रहेगा। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर आएगा तो हवा का प्रेशर और ज़्यादा बढ़ जाएगा। जैसे ही यहाँ पर आएगा तो प्रेशर और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो उसी के हिसाब से ये सेंस करता है कि पानी हमारा वॉशिंग मशीन के अंदर कितना है। अब सपोज कर लीजिए यहाँ पे ये पानी हमारा, यहाँ पे ये पाइप लगा हुआ है, पानी हमारा भरा हुआ है, तो हवा का जो प्रेशर है इस टाइम इसके अंदर हवा, जैसे इसके अंदर पानी जाएगा तो हवा का प्रेशर धीरे धीरे ऊपर को आता रहेगा और हवा पाइप के द्वारा होती हुई सीधी हमारी यहाँ पे आती है, यहाँ पे आएगी। और जैसे पानी का जो हवा का जो प्रेशर है वो इसके अंदर आएगा, और इसके अंदर आने के बाद इस पे वो दबाव डालेगा। जैसे ही इसके अंदर दबाव डालेगा तो ये सेंस जो है ये सेंस कर लेगा, ये हमारा ऑन हो जाएगा। ऑन कंडीशन में क्या करेगा, पीसीबी को बता देगा कि हाँ जो हमारा पानी है जिस तरीके से कस्टमर ने सेलेक्ट किया था वो सेट हो चुका है, तो ये मशीन को ऑन कर देगा। इसका खाली इतना ही काम होता है। अब दोस्तों सपोज कर लीजिए कि ये मशीन जो है, आपको पानी मशीन के अंदर नहीं है, फिर भी आपको ये चालू करनी है। तब आप इस मशीन को चालू कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। तो आपको करना क्या है, यहाँ से इस पाइप को निकालना है, और यहाँ से पाइप को निकालने के बाद मशीन ऑन होने के बाद आपको यहाँ से मुंह लगा के यहाँ पे हवा भरनी है। और जैसे ही आप इसके अंदर हवा भरेंगे तो हवा का जो प्रेशर है आपके मुंह के दबाव से यहाँ से ये जो है हमारा ऑन हो जाएगा। यहाँ से जैसे ये ऑन हो जाएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसको इस तरीके से दबा देना है, इस तरीके से, जिससे कि ये हवा बाहर की साइड में ना निकले। अगर आपकी बाहर की साइड में ये हवा निकलने लगी तो समझ लीजिए कि आपकी मशीन ऑन नहीं होगी। और ऑन नहीं होगी तो आप थोड़े से कंफ्यूज होंगे कि ये यार मैंने तो इसमें हवा भर दी है फिर भी ये चालू क्यों नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जैसे ही आप इसमें हवा भरेंगे और इसको आप इस तरीके से दबा देंगे तो हवा बाहर नहीं निकलेगी और मशीन हमारी डायरेक्ट चालू हो जाएगी, बिगर वाटर के, बिगर पानी के। तो मशीन को हम डायरेक्ट इसी तरीके से चेक करते हैं। अगर आपको
पानी के बिगर, अगर कहीं पे पानी की व्यवस्था नहीं है, आप पानी कब तक भरते रहेंगे, तो अगर आपको पानी के बिगर ही चेक करनी है तो इस पाइप में हवा भरिए और ये यहाँ से ऑन हो जाएगा। अब सपोज कर लीजिए कि आप यहाँ से भी कोशिश कर रहे हैं और फिर भी आपकी मशीन जो है ऑन नहीं हो रही है। अब इसमें सबसे पहले, उससे पहले मैं बात करता हूँ यहाँ पे एरर क्या क्या आता है दोस्तों, ये खराब होने से एरर क्या आता है। अब दोस्तों इसका जो पाइप है वो हटा हुआ है और मैंने यहाँ से वॉश पे यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया है। ये पानी यहाँ से लेने के लिए तैयार हो चुकी है। यहाँ पे आप देख रहे हैं 2 सेलेक्ट किया हुआ है पानी के लिए, वो 34 मिनट ये चलेगी मशीन। और यहाँ से मैंने उसको ऑन कर दिया है, तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे वाइब्रेट टाइप का होने लगा है, मतलब ये पानी यहाँ से लेने के लिए तैयार है कि ये कह रही है कि मुझे पानी दीजिए। यहाँ से इसको पानी मिलेगा, तो ये जैसे ही यहाँ से इसका पानी यहाँ से मिलेगा, फिर इसके अंदर पानी जाएगा मशीन के अंदर और ये ऑटोमेटिकली यहाँ से इसके अंदर प्रेशर आएगा इस पाइप के अंदर, ये दवा बना के ये ऑन कर देगी। लेकिन अभी हमारा यहाँ पे पाइप हटा हुआ है और साथ में यहाँ पे भी कोई भी हमारा यहाँ पे कोई सिस्टम नहीं है यहाँ पे लगा हुआ। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे ही मैं इसके अंदर यहाँ पे हवा देता हूँ, यहाँ से जैसे ही मैं इसके अंदर हवा देता हूँ, तो आप देखेंगे मशीन हमारी चालू हो जाएगी। जैसे दोस्तों मैं यहाँ से हवा भरवाता हूँ इस पाइप के अंदर, तो होगा क्या दोस्तों, यहाँ से हमारी मशीन जो है चालू हो जाएगी। ये आप देख रहे हैं यहाँ से हमारी मशीन जो है चालू हो चुकी है, सिर्फ हमारे यहाँ से हवा भरने से। अब सपोज कर लीजिए यहाँ से मैं हवा इसको छोड़ देता हूँ, तो हमारा क्या है, यहाँ से हवा निकल जाएगी और ये प्रेशर, हमारा जो प्रेशर स्विच है ये हमारा ऑफ हो जाएगा और मशीन हमारी रुक जाएगी और यहाँ से पानी फिर से मांगने लगेगी कि हमें, मुझे पानी दीजिए। तो जब तक यहाँ से पानी नहीं जाएगा तो सिस्टम हमारा चालू नहीं होगा। तो इसी तरीके से ये वर्क करता है। अब सपोज कर लीजिए कि आपका जो है यहाँ से पाइप कटा हुआ है, यहाँ से दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ से पाइप मेरा हटा हुआ है, आप देख रहे हैं यहाँ से ये पाइप यहाँ से हटा हुआ है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं PE एरर करके कुछ आ रहा है यहाँ पे। तो इसका मतलब दोस्तों ये है कि PE का मतलब होता है कि जो हमारा प्रेशर स्विच होता है, P4 प्रेशर, E4 एरर। P जो आ रहा है ये हमारा आ रहा है प्रेशर स्विच का दोस्तों। तो प्रेशर स्विच जो है हमारा वर्क नहीं कर रहा, आप यहाँ पे देख रहे हैं PE आ रहा है, तो जो हमारा प्रेशर स्विच है ये हमारा काम नहीं कर रहा है, तो इसीलिए PE एरर करके आ रहा है दोस्तों। अब इसका जो मतलब होता है दोस्तों, ये सिर्फ इतना ही होता है कि सिर्फ हमारा पानी आएगा और आने के बाद ये हमें सेंस करेगा और ये हमें बताएगा। अब दोस्तों एक चीज़ मैं इसमें आपको और बता दूं, इसका चेक करने का तरीका। अगर सपोज कर लीजिए कि आपका प्रेशर स्विच का जो पाइप है वो भी नीचे लगा हुआ है और फिर भी हमारा PE एरर आ रहा है, फिर भी PE एरर आ रहा है, तो आपको करना क्या है, इस तरीके का आपको एक पीला मीटर लेना है और इसको आपको लगाना है यहाँ पे जो DC बोल्ट हमारे होते हैं, यहाँ पे DC बोल्ट 20 है, यहाँ पे आपको लगाना है। और लगाने के बाद जो आपकी दोनों पिने हैं, आपको यहाँ पे इसको, आपको पिन को निकालना है इस तरीके से। इस तरीके से निकालने के बाद आपको यहाँ पे आपको देखना है एक सुई जो है आपको बीच में लगानी है। इस तरीके से आपको एक सुई बीच में लगानी है और आप यहाँ पे देखेंगे कुछ बोल्ट आपको दिखाई दे रहे होंगे, 2 पॉइंट करीब 2.5 बोल्ट यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो फिर उसके बाद आप यहाँ पे, अगर आप आमने सामने यहाँ पे लगाते हैं, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कोई भी आपको यहाँ पे बोल्ट नज़र नहीं आएंगे। आप एक सुई जो है आपको बीच में लगानी है और आपको दोनों साइड में आपको बोल्ट मिलने चाहिए इस तरीके से। यहाँ पे दोनों पे बराबर बोल्ट हमारे आएंगे, यहाँ पे भी बराबर आएंगे और यहाँ पे बराबर आएंगे, दोनों साइडों में आपको बराबर बोल्ट मिलेंगे। अगर सपोज कर लीजिए यहाँ पे आपको दोनों बराबर बोल्ट मिल रहे हैं, तो आपका जो पूरा ये जो प्रेशर स्विच होता है ये आपको पूरा बदलना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर कुछ सिस्टम होता है वो सेंस करना हमारा बंद कर देता है। अगर आपके बोल्ट यहाँ पे नहीं आ रहे हैं तब आपको ये चेंज करना। आप सपोज कर लीजिए कि जैसे मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ, बीच में आपको एक सुई लगानी है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बीच में आपको एक सुई लगानी है और दूसरी आपको इधर लगानी है। दोनों साइडों में आपने देखा यहाँ पे बोल्ट हमारे आ रहे हैं। अब सपोज कर लीजिए जब आप यहाँ पे बोल्ट चेक करते हैं तो थोड़ा सावधानी से कीजिएगा, यहाँ पे हल्का करंट रहता है, यहाँ पे थोड़ा सावधानी से कीजिएगा। तो जब भी आप यहाँ पे बोल्ट आपको नहीं मिलते हैं तो ये आपको बदलना है। अब सपोज कर लीजिए यहाँ पे बोल्ट नहीं आ रहे हैं, सपोज करिए कि यहाँ पे बोल्ट नहीं आ रहे हैं, तो आपकी पीसीबी में जो प्रॉब्लम होती है वो पीसीबी में से प्रॉब्लम है। अगर यहाँ से बोल्ट यहाँ तक आ रहे हैं फिर भी आपका पी एरर बता रहा है तो आपको ये पूरा चेंज करना पड़ेगा। आपको सबसे पहले आप कंफर्म हो जाइए कि आपका प्रेशर स्विच ख़राब है या फिर आपका ऐसा तो नहीं कि पीसीबी में से प्रॉब्लम है। तो इस तरीके से हम टोटल यहाँ पे जान लेते हैं कि किस तरीके से वर्क करता है, किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से ख़राब होता है, किस तरीके से सही होता है। तो दोस्तों आज के लिए तो बस इतना ही दोस्तों, लेकिन अगली वीडियो में मैं जो बताऊंगा
वो मैं बताऊंगा इसको खोल के दोस्तों कि ये किस तरीके से इसकी वर्किंग होती है, क्या होता है आखिर इसके अंदर। और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे इसका पेचकस का निशान है, कुछ यहाँ पे पेचकस लगा के इसको एडजस्टमेंट किया जाता है। ये क्या होता है, किस तरीके से वर्किंग करता है, तो 3 पॉइंट हैं ये कैसे वर्क करते हैं, इसमें मैं अगली वीडियो में टोटल मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। तो अगली वीडियो आप जरूर देखें, जिससे कि आपको इसका वर्किंग अगर पता चल जाएगा तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगी और कोई भी मशीन आप अच्छी तरीके से जान जाएंगे और सही करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। किसी भी आइटम का अगर हम वर्किंग जान जाते हैं तो उसे रिपेयरिंग करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाती है। तो दोस्तों आज के लिए बस नहीं दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आई दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा। आपसे इतनी उम्मीद तो मैं कर ही सकता हूँ दोस्तों लाइक की। और दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो नई इन्फो के साथ। ओके।